मला वाटतं बाबतीमध्ये आपल्या सर्वांना माहित आहे की सध्या कुठल्या पद्धतीचं त्या ठिकाणी व्यसन हे झालेलं आहे समाजाच्या कुठल्या स्तरापर्यंत गेलेलं आहे मी दोन हजार मध्ये आम्ही एक सर्वे केलेला होता मीरा महिंद्र मी ठाणे मध्ये एस पी असताना एक आम्ही सर्वे केलेला होता आणि त्याच्यात बऱ्याचशा गोष्टी समोर आलेल्या होत्या की सुरुवातीला आपण ड्रग्जच्या बाबतीमध्ये कसं त्या ठिकाणी मुलं आकर्षित होतात आणि जसं पथनाट्यामध्ये दाखवण्यात आलं त्या पद्धतीने मग ते महावत कसे जातात पुढे तसं ड्रग्जचं व्यसन जर त्या ठिकाणी पूर्तता नाही झाली तर पैसे मग घरातून कशा पद्धतीने त्या ठिकाणी काढले जातात की पूर्ण याच्याही पुढे झाल्यानंतर क्राईमच्या याच्यामध्ये सुद्धा बरेचशे मुलं किंवा व्यसनेचे काही लोक आहेत त्याच्यामध्ये अटॅक्ट होतात आणि क्राईम मध्ये अशा पद्धतीचं त्या ठिकाणी कायम होतो दो कितीशे दोन पर्यंत असे वेगळ्या पद्धतीचं कारण हा जो वर्ग आहे हा युवा वर्ग असतो आणि त्याच्यामध्ये भविष्यामध्ये जी काही आपली यंग जनरेशन आहे आणि जो काही आपला डेव्हलपमेंट कंट्रीसाठी आपण द्यायला पाहिजे समाजासाठी द्यायला पाहिजेही सोसायटीला समोर जावं लागतंय आणि निश्चितपणे याच्यातून जे काही वेगळ्या पद्धतीचं सोसायटी मध्ये या गोष्टी व्हायला पाहिजे म्हणजे प्रत्येक याच्यामध्ये सोसायटीज असतील काही त्या ठिकाणी काही चौक असतील किंवा विविध पद्धतीने आपल्याला काही पोस्टर्स बॅनर्स लावून काही रॅली आयोजित करून अशा पद्धतीने आपल्याला अवेअरनेस त्या ठिकाणी करणं फार गरजेचं आहे कारण एक काउन्सिलिंग सेंटर जर त्या ठिकाणी निर्माण केलेलं होतं त्याच्यामध्ये डॉक्टर्स होते काही सोशल वर्कर्स होते काही काही पदाधिकारी आहेत त्याचप्रमाणे विद्यार्थी मित्र मीडियातल्या जे मित्र सहकार

आज हम सर्व मिलके इधर नागपुर सिटी पुलिस के पुलिस भवन ऑडिटोरियम में शेख प्रोग्राम आयोजित कर दिया है जहाँ पे मैत्रेस्था संस्था प्रकृति एनजीओ और नागपुर सिटी पुलिस मिल के असन मुक्त झाललिया उन लोगों का हमने आदर सत्कार कर दिया है और बच्चों के बीच में कॉन्टेस्ट हमने ऑर्गेनाइज कर दिया था उसमें जो विजयी हुए हैं उस चांगले सबसे अच्छा जो पांच आ, ने, उसको हमने चुन लिया है और उसका उनको हमने पुरस्कृत कर दिया है तो हमारी आशा है कि आज इस कार्यक्रम में जो आए है, बच्चे हैं वो ये मैसेज को अपने घरों में अपने शाला में अपने हॉस्टल्स में लेके जाएंगे और ये अधिक अधिक लोगों तक पहुंच जाएंगे जिससे कि ड्रग्स और ड्रग्स से प्रेरित जो गुणे होते हैं उसमें हमारे लड़ाई चालू रहे और उसमें हमें विजय मिल जाए अभी हमारे सभी पुलिस स्टेशन में पुलिस काका नाम के हमने एक प्रोग्राम शुरू कर दिया है योजना हमने करीबन एक डेढ़ साल से हमने शुरू कर दिया है इसमें ऑफिसर हमारे कर्मचारी जो है जो उसमें प्रशिक्षण स्पेसिफिकली दिया गया है इसी काम के लिए वो शाला में जा रहे हैं कॉलेजेस में जा रहे हैं हॉस्टल्स में जा रहे हैं बच्चों से बात कर रहे हैं जैसे ये नशे को जो है पहले ही दफा ही उसको ना कर दे और अगर कोई नशा लेके आ रहे हैं कैंपस में लेके आ रहे हैं तो उसके बारे में जरूर महती हमें दे दें अब इसमें यंग इंडिया अनचेन करके प्रकृति संस्था जो है एनजी एनजीओ उनके तरफ से भी हमें प्रतिसाद मिल रहा है उनके जो यंग इंडिया अनचेन क्लब से जो करीबन पचास कॉलेजेस में काम कर रहे हैं उनके तरफ से भी अपने को माइती मिल रही है कि कहाँ कहाँ पर इस तरह का प्रॉब्लम है उसके अलावा जो भी शाला होते हैं उसके शंबर मीटर के इसके हंड्रेड मीटर्स के आजू बाजू में जहाँ पे भी चाय के टपरी है जहाँ पे कंप्लेन सारे उसके ऊपर रेट्स दिया जा रहा है डाला जा रहा है और एन की मदद मतलब से जो अवैध ऐसे जो संस्था है उसको हटाया जा रहा है तो इस तरह हमारा लड़ाई चल चालू है सर, हमारे पास से करीबन मतलब मुझे लग रहा है तीस चालीस किलो का हमारा पिछले हफ्ते भी हमारे पास से रेड हुआ है ऐसे हम रेड चालू कर रहे हैं और हम पब्लिक को इंकरेज कर रहे हमारे तरफ से नंबर भी हमने चालू कर दिया है और इसके अलावा वन वन टू में भी जो फोन करते हैं उसको हम प्रतिसाद इमिडियटली दे रहे हैं और हमारे पास जो भी इंफॉर्मेशन दे रहे हैं उसका हम नाम आ, उसको हम बाहर फ्लैश नहीं, नहीं करेंगे और आप आप निडर हमें दे सकते हैं जैसे कि हम जो बिक्री करने वाले जो राक्षस है वहाँ तक पहुँचे मैम कौन से हमने स्पेसिफिकली अभी वन टू हमने पीछे व्हाट्सएप में नंबर हमने प्रसारित कर दिया था लेकिन उसको इतना अच्छा ज्यादा प्रतिसाद नहीं मिला था इसलिए हमने वन वन टू के ही ऊपर हम ज़्यादा उसमें निर्भर कर रहे हैं वन के ऊपर जो भी होता है उसके क्या है कि सेंट्रली उसका डेटा होता है और वहाँ पे हमसे इमीडिएटली उसको कहीं पे भी उसको आ, डिले नहीं होता है इमीडिएटली हमारे पास आते हैं हम ज़्यादातर एक तो अगर आप नशा कर रहे हैं या दारू पी रहे हैं आपके घर में तो आपके बच्चे आपको देख रहे हैं आप जितने भी अच्छा उनको बता दे कि आप बेटा दारू नहीं पीने का है आपको क्लास में अच्छा करने का नशा नहीं लेने का लेकिन आपको देख के वो सीख रहे हैं तो आप बाहर पढ़ने से पहले आप ये मत ये भूल जाइए कि आपके परिवार आपका देख रहे हैं तो दारू पी के कृपया गाड़ी मत चलाइए आपके जान और दूसरों के जान आप जोखिम में जाल रहे हैं और अगर आपके हार कारण किसी का जान चले जाते हैं कि वो गुना आपके पीछे रहेंगे आपके मन में रहेंगे और आपको छोटे छोटे मौत देते रहेंगे तो इसलिए दारू और नशा को आप नो बोल दीजिए